मौसम ने ली अंगड़ाई तो हर किसी की नाक बहने को आई, गले में बहुत ही खराश आई। लेकिन आपकी बहन विंटर स्पेशल मसाला चाय की ऐसी रेसिपी लेके आई जिससे आपके गले की खराश भी भागेगी, आपका ज़ुकाम, खांसी और इस तरह के हर तरह के मसाइल का खात्मा हो जाएगा। यहाँ पे मैंने पानी को अच्छी तरह से बॉयल करके उसमें चाय की पत्ती शामिल की और फिर सौंफ, इलायची और अदरक का पाउडर शामिल किया। अगर आपके पास अदरक पाउडर नहीं है तो आप फ्रेश अदरक स्लाइसेस भी यूज़ कर सकते हैं और इसको इतना पकाना है कि पानी आधा रह जाए। जब अच्छे से ये काढ़ा इसका बन जाए फिर आपने इसमें दूध शामिल करना है और मीठा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, जितना ज़्यादा आप इसको फेंटेंगे उतनी अच्छी ये चाय भी बनेगी और उसकी कंसिस्टेंसी भी उतनी अच्छी होगी। मीठे के लिए आप इसमें चीनी, गुड़ या शक्कर कुछ भी इस्तेमाल कर सकते हैं और अच्छा इसको फेंटना, तकरीबन इसमें 45 मिनट्स लगेंगे ही।